चीज का हूँ, देखो यार भाई, मतलब दिखा तो भाई सीट अलग हो गई मेरे बाइक से, तो ऐसे लगती है अलग हो गई ये बिल्कुल। देखो ये, देखो ये देख लो, बैटरी बहुत बड़ी है, इतनी मतलब जितना मेरा हाथ है उतना। बहुत बड़ी भी है, छोटी भी है। पार्ट है भाई पापा, ये कौन सा पार्ट है? बिल्कुल अलग हो चुके हो, पूरा अलग है। ये कौन सा पार्ट है भाई? लग भी नहीं रहा, समझ में नहीं आ रहा। अंदर से ऐसा है। ओ भाई, अच्छा ये इसकी बैटरी का चार्जर था। मुझे वाली कूल बाइक की सर्विस हो रही, देख रहा हूँ हर जगह तारे लोग खड़ गया था। मैं इसका इंजन देखने की कोशिश करा, ये आज दिख रहा है। बहुत कम टाइम बचा है। बाय।